यहाँ की सबसे बड़ी बात यह है, यहाँ पे आड़ू और नारियल की कशीर तादाद में पाई जाती है। इसी वजह से ये आड़ू जो है बहुत ज़्यादा बिकता है। यहाँ से सड़क कितने किलोमीटर है? 16 किलोमीटर है। कितना किराया लेते हैं सड़क का यहाँ से आप? यहाँ से 22 से लेकर 2500 तक लेते हैं। कितना टाइम लगता है? 2-2.5 घंटे सफर है। 2-2.5 घंटे लगते हैं। रास्ता कैसा है? रास्ता अच्छा है, जीप जाती है उधर। रास्ते है, ये रास्ता जाता है वो सामने से। अच्छा, यहाँ से स्ट्रेट पैदल ऊपर चढ़ना पड़ेगा? नहीं, गाड़ी जाती है। अच्छा, गाड़ी जाती है। गाड़ी कहाँ तक लेके जाएगी? वो लेके जाएगी आपको नूर जब पहले तक लेके जाएगी। पैदल है। पैदल कितनी देर का सफर है? 2 दिन। हाँ 2 दिन। वो फिर आंसू लेक से फिर 20 अगर उधर से आए ना उधर से नजदीक पड़ता है। उधर से नजदीक है। अच्छा, उधर से अगर आए तो इधर को उधर से तो हमें 6-7 घंटे। हाँ, थोड़ा सा। हम उस टाइम महांद्री के उस मुकाम पर खड़े हैं जहाँ पर 2 दरियाओं का दिलफरेब संगम हो रहा है। एक तो दरियाए कुनार है और दूसरा आंसू लेक से आ रही है। आ रहा है।
کې ښکاري شنه باغونه په چینو خور د چنارونه هر ځای کې ښکاري شنه باغونه اوس پاتې اورم د مرغانو اوازونه اوس پاتې اورم د مرغانو اوازونه راسه یاره راسه سپرلی دی راسه یاره راسه سپرلی دی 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 د غرونو غاړو کې وږمې دي نن څومره ښکلې نظارې دي د غرونو غاړو کې وږمې دي نن څومره ښکلې نظارې